बंदा कोई अमल नहीं कोई भी नमाज नहीं कुछ भी नहीं लेकिन रब तला की करम नवाजी कि वो बंदा कयामत का रोज यदि से मुबारक का मफहम है कयामत का रोज और वो बंदा हिसाब किताब हुआ लिख दिया गया कि इसको जहन्नम में डाल के फरिश्ते उठाएंगे और उसको जहन्नम की तरफ ले निकलेंगे अब वो बंदा रो रहा है माफिया मांग रहा है लेकिन फरिश्ते तो आदर आर्डर के मोहताज हैं रब तला जो हुक्म फरमा देता है वो वैसे ही करते हैं अब वो गुनहगार है, जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं उसको अचानक से जो है ना वो फरिश्ते रुक जाएंगे और उस बंदे का जो है ना रुख बदल के जन्नत की तरफ ले निकलेंगे पहले जहन्नम जा रहा था अब जन्नत की तरफ जा रहा है तो वो बंदा बड़ा परेशान होगा बड़ा हैरान होगा और पूछेगा फरिश्तों से कि चंगा अमल तो किता कोई नहीं हिसाब व किताब जिस टाइम हुआ उस वक्त तो मुकद्दर लिख दी गई जहाँ मुझे ले जा रहे थे फिर अचानक से ये रुख बदल दिया और जन्नत की तरफ ले जा रहे हो मेरी तो कोई सुनी नहीं आपने तो ये अचानक से क्या हुआ फिर वो फरिश्ते कहेंगे हम तो ऑर्डर के मोहताज हैं रब रब्तारा ने फरमाया जहन्नम ले जाओ जहन्नम ले जा रहे थे रबाल ने फरमाया जन्नत ले जाओ हम जन्नत ले जा रहे हैं भाई हमारा तो कोई अमल दखल नहीं है फिर वो बंदा वो गुनहगार बंदा टूटे हुए लहजे में दर्द भरे लहजे में रब तला की बारगाह में हाजिर होगा और अर्ज करेगा भारी ताला मुकद्दर कर दी गई थी जहन्नम भेजा जा रहा था फिर अचानक से आर्डर बदल गया और जन्नत की तरफ ये क्या माजरा है तो फिर रब तला फरमाया मेरे बंदे शायद तुझे याद नहीं है बारह बताया गया था तुझे कि रब ताला अपने बंदे से सत्तर माओ से भी बढ़ के प्यार करता है। कम अज कम सत्तर माए पता नहीं कितना माओ जितना प्यार करता होगा उन्हें कभी इस जुमले पे गौर किया कि कम अज कम सत्तर माए मतलब कम कम से कम दर्जा जो है बिल्कुल लो लेवल का दर्जा जो है वो सत्तर माए ज़्यादा पता नहीं कितना माओ जितना प्यार करता होगा बारी तला अपने बंदों से तो कोई हिसाब ही नहीं है और जिस बंदे ने रब तला के हुक्म के मुताबिक रब तला के मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी होगी उसके तो फिर वारे ही नहीं आ रहे होंगे एक माँ अपने बच्चे से कितना प्यार करती है और रब तला की मोहब्बत का दर्जा अपने बंदे के साथ सबसे कम जो वो है वह सत्तर माएँ कम अज़ कम फिर रब तला फरमाएगा बंदे तो नहीं सुना था कि मैं अपने बंदों से सत्तर माओं से भी बढ़ के प्यार करता हूँ कह बारे तला हाँ सुना था तो कहने रब तला फरमाएगा एक दिन ना तू सारा दिन काम कर कर के थक के रात को जब तू सोया ना सारा दिन तूने मेरी ना फरमानी है कि कोई नमाज नहीं पढ़ी कुछ भी नहीं किया तू जब रात को सोया ना थका हारा तो जब तूने करवट बदली सोए हुए करवट बदली और ना चाहते हुए तेरा कोई इरादा नहीं था तूने कोई नीयत नहीं की थी तेरी कोई चाहत नहीं थी मर्जी नहीं थी ना चाहते हुए करवट बदली और तेरी जुबान से एक दफ़ा निकला था अल्लाह बस एक दफ़ा मैंने वो तेरा नाम लेना इतना पसंद किया तो मैंने तुझे माफ कर दिया जा जन्नत चला जा तो यार अगर रब तला ना चाहते हुए अपना नाम सुने जो बंदा ना चाहते हुए ले तो रब तला इतना मोहब्बत फरमाए तो जो बंदा हजरत जी वजू करके मस्जिद का कोना पकड़ के बैठा हो तस्वी पकड़ के पढ़ रहा हो पांच वक्त की नमाजें पढ़ रहा हो पांच वक्त ये सदाएं लगा रहा हो कि अल्लाह अकबर सुबह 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 आला फिर उसका क्या मकाम होगा फिर उसके तो वारे नहीं आ रहे हैं मेरे भाई हमारा रिश्ता रब के साथ मजबूत होना चाहिए दुनिया के साथ नहीं